अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज जो मेरी वीडियो है वो है टोयोटा विट्स 2008 मॉडल है। इस गाड़ी का अजीब-गरीब फॉल्ट है। एक तो पिक नहीं ले रही, झटके ले रही है, कभी इंजन साइन आ रहा है, कभी इंजन साइन चला जाता है और रास्ते में आप ड्राइव करते हैं झटका लेती है, पिक तो लेती नहीं है, मरी हुई जैसी गाड़ी है। गाड़ी के अंदर जान ही नहीं है, ऐसा इसका हिसाब है। इस प्रोजेक्ट पे हम काम करेंगे। प्रोजेक्ट है ये। मैंने गाड़ी ड्राइव की है और बहुत ही मुश्किल से मैं ना वर्कशॉप लेके गया हूँ उसको। कभी झटका लेती है, कभी पिक लेती नहीं है और कभी इंजन साइन आता है, कभी नहीं आता। तो मैं वीडियो में दिखाऊँगा आपको इंशाल्लाह जो इसके अंदर फॉल्ट है। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको आज वीडियो मिलती रहे। पहला मसला, ये आप देखिए पिक ले ही नहीं रही है। साथ ही इंजन साइन भी ऑन हो गया है। वर्कशॉप जाके करते हैं इसको कंप्यूटर स्कैनिंग और चेक करते हैं। जाते हैं जी विड्स में, 2008 मॉडल है। करते हैं ओके। 1,49,000 किलोमीटर चली हुई है ये। ले लेते हैं हेल्थ रिपोर्ट। इंजन में 7 कोड हैं, ABS में 1 कोड है, पावर स्टीयरिंग में 1 कोड है, एयर बैग में 3 कोड हैं। इस टाइम इंजन साइन भी ऑफ हो गया इसका। कुछ देर चलने के बाद कभी आता है, कभी नहीं आता और 80% होगी है अभी इसकी हेल्थ रिपोर्ट। 87, 93 होगी 100। अभी ये नेम देगा जी स्कैनर कि इंजन में, और इंजन में जो कोड इसका आ रहा है P0171 सिस्टम टू लीन बैंक 1, P1603 इंजन स्टिल स्ट्री, P1604 स्टेबिलिटी मलफंक्शन, P1605 रश एडलिंग, P0136 O2 सेंसर AF सेंसर सर्किट 1 सर्किट बैंक 1 सेंसर 2 का ये कोड आ रहा है। फिर आ गया जी P0171 सिस्टम टू लीन का, P1605 रश एडलिंग का। नीचे आ रहा है जी लो ओवर हाई पावर सप्लाई वोल्टेज, ABS का आ रहा है। और लास्ट कम्युनिकेशन ECM PCM, क्योंकि ये स्टीयरिंग थोड़ा सा ये टेढ़ा, ऐसा टेढ़ा आ रहा है, ये ऐसा टेढ़ा आ रहा है और इस वजह से कह रहा है कि इसकी अलाइनमेंट कराई जाए। और एयर बैग का आ रहा है, इसका एयर बैग ECU माल फंक्शन, ओपन इन साइड स्किप राइट और लेफ़्ट का आ रहा है। और एक और आ रहा है जी मास्टर बटन डोर का आ रहा है। तो ये कोई इशू, ये कुछ नहीं है, ये चलो एयर बैग चेक कर लेंगे। मगर जो मेन मसला इसका है वो है, इसका मसला है पिक का, फ्यूल एवरेज का और गाड़ी का इंजन साइन जो आना, और गाड़ी झटके लेती है। गाड़ी की पिक है ही नहीं है। जो P0171 जो कोड है, इस पे आप ऑक्सीजन सेंसर, फ्यूल पंप का प्रेशर, फ्यूल इंजेक्टर का प्रेशर, ये सब चेक करेंगे। एयर सेंसर, एयर मास सेंसर जो इसका वो, एयर लीक, ये सब चीज़ें चेक करेंगे। फिर स्टार्टिंग भी तो ये लंबी ले रही है, उसकी वजह से भी ये कोड आ सकता है। और ये जो कोड आ रहे हैं, ये भी सारे जो कोड हैं, ये थोड़ा बॉडी चेक होनी चाहिए, पंप चेक होना चाहिए। मतलब इसके सारे जो ये कोड आ रहे हैं ना, ये सारे के सारे जो इसके कोड हैं, ये इसके पिक के मुतल्लिक और इसकी फ्यूल एयरवे के मुतल्लिक और लॉन्ग स्टार्टिंग के मुतल्लिक हैं। और ये ऑक्सीजन सेंसर 1 भी हो सकता है, P0171 जो आ रहा है। और जो आ रहा है इसका P0136, ये O2 सेंसर 2 का आ रहा है, ये भी चेक करेंगे। तो इन सब को पहले कर लेते हैं हम क्लियर। सब कोड्स को करते हैं क्लियर। ये जो स्कैन करने के बाद जो कोड आते हैं, इन के ऊपर आपको काम करना चाहिए। ये नहीं ये कोड क्लियर किए जी, काम ख़त्म हो गया, गाड़ी भेज दी, ऐसे नहीं। हम इन सब चीज़ों पे काम करेंगे और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंदर क्या क्या इश्यूज़ हैं, क्यों ये कोड आए, क्या वजह थी। तो देखें वीडियो। सबसे पहले शुरू करते हैं जी इग्निशन कोयल से। इग्निशन कोयल के ऊपर हल्का हल्का ऑयल आया हुआ है,
इसका मतलब उसका टेपर्ड कवर जैन लीक है, वो चेंज करेंगे। और इंजन कोयल चेक कर लेते हैं शार्ट है कि नहीं, क्योंकि इंजन कोयल शार्ट नहीं है। अब हम निकाल लेते हैं स्पार्क प्लग के तीनों। ये 3 सिलेंडर इंजन है 1KR। ये आप देख रहे हैं कि इसके तीनों के तीनों स्पार्क प्लग जो हैं वो काले स्या हुए हैं। इसीलिए गाड़ी P017 का कोड दे रही है, क्योंकि एक्स्ट्रा पेट्रोल आ रहा है इसी वजह से। तो हम चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप कि ये प्लग काले क्यों हो रहे हैं। इनको जब तक हम अच्छी तरीके से इनका काम नहीं करेंगे तो ये लाल नहीं होंगे। तो जैसे ही ऑक्सीजन सेंसर खोला है सेंसर 1, तो ये बिल्कुल डस्ट से भरा हुआ है, बिल्कुल ये चौक है। इसका मतलब है कि कैटालिटिक कन्वर्टर इसका बिल्कुल चौक है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और जब भी कैटालिटिक कन्वर्टर आपको चौक नज़र आए तो आप लाजमी इसका फ्यूल फ़िल्टर चेक करें। फ्यूल फ़िल्टर गंदा होने की वजह से ही ये चौक होता है। अब एक और चीज़ ज़रा देखें आप, जैसे ही थर्ड बॉडी हमने इसकी बाहर निकाली है तो क्या देखते हैं, बीच में सुराख हुआ है, इसकी बटरफ्लाई के अंदर सुराख किया हुआ है, ताकि गाड़ी यहाँ से एक्स्ट्रा हवा ले, एयर ले, ताकि गाड़ी के RPM हाई हो जाए और गाड़ी हो जाए स्टेबल। ये इंतहाई गलत काम है, वो इसलिए कि इस इंजन को 700 RPM चाहिए आर्डनिंग के ऊपर, जिसकी वजह से ये गाड़ी हल्की सी करती है वाइब्रेशन। इस गाड़ी में वाइब्रेशन होना ज़रूरी है। अगर 700 RPM रहेंगे इंजन के तो तब भी गाड़ी सही प्रॉपर गियर शिफ्ट करेगी। ये देखिए आप, बैनर के ऊपर लिखा हुआ है इसके कि 700 RPM 1KR FE इंजन, इसको आइडलिंग के ऊपर 700 RPM चाहिए। ये देखिए साथ गाड़ी खड़ी है आल्टो 660cc, इसके बैनर के ऊपर भी लिखा हुआ है कि इसके इंजन RPM कितने होने चाहिए, इसके होने चाहिए 850 RPM आइडलिंग के ऊपर होनी चाहिए। लिहाजा आपको ये काम करने की नहीं ज़रूरत है, आपको चाहिए कि आप इसके जो आइडलिंग का RPM है उसके ऊपर सेटिंग करें, तब ये गाड़ी सेट होगी। ये इसके फिर ये गाड़ी गियर शिफ्ट भी प्रॉपर करेगी और फ्यूल एवरेज भी अच्छी देगी। हर गाड़ी के अपने आइडल RPM होते हैं, उसके मुताबिक ही आपको एडजस्ट करने चाहिए। अब हमने निकाल लिए इसके फ्यूल इंजेक्टर, इनको पहले चेक कर लेते हैं। जैसे ही बाहर निकाला है, इनकी तो बहुत बुरी हालत है। हमने इनको फिक्स कर दिया है इंजेक्टर को। अब हम देते हैं स्विच ऑन करके सेल्फ मार के इसको प्रेशर फ्यूल पंप का, ताकि ये चेक हो जाए। तो जैसे ही प्रेशर आया है तो 1 नंबर भी लीक कर रहा है, 2 नंबर सेम दे रहा है, 3 नंबर अच्छा खासा लीक कर रहा है। देखिए आप, अच्छा खासा लीक कर रहा है। इस वजह से बार बार टू लीन का कोड आ रहा है। और जैसे ही हमने इसका ट्रांसमिशन ऑयल चेक किया है तो उसकी तो बहुत ही बुरी हालत है, काला स्या हुआ है। जिस भाई ने गाड़ी ली है वो कह रहे थे कि गाड़ी वाले कह रहे थे कि ट्रांसमिशन ऑयल चेंज किया हुआ है। आप हमेशा ख़ुद तसल्ली करें एक एक चीज़ की, ताकि गाड़ी के लिए बेहतर हो। तो देखें ना, अभी हमने चेक कर लिया और इसकी बुरी हालत है। तो अब हम कर लेते हैं इसका कैटरेटिक को वॉश कर लेते हैं कैट वाश लीवर के साथ, ताकि कैट की तरफ से हम फारग हो जाएं, क्योंकि ये बहुत चौक है, इसकी बहुत बुरी हालत है। जैसे ही हमने इसका फ्यूल पंप बाहर निकाला है तो ये आप देख रहे हैं, ये नीचे से टूटा हुआ है कवर इसका, नीचे से कवर टूटा हुआ है। और जो इसकी मोटर है ये 35 PSI प्रेशर दे रही है, 35 PSI जो है प्रेशर वो दे रही है। और जो इसका फ़िल्टर है यही बिल्कुल चौक है। हमने इसका मुकम्मल फ्यूल पंप चेंज करेंगे, क्योंकि इसकी जो मोटर का प्रेशर है वो भी कम है और फ़िल्टर भी इसका चौक है। अगर फ़िल्टर का खाली मसला होता तो हम इसी को साफ़ करके लगा देते। हम लोगों ने इसको चेक किया है गेज के ऊपर, तो ये 35 प्रेशर दे रहा था PSI, लिहाजा ये चेंज करना पड़ेगा। तो थोड़ा बॉडी को कर लेते हैं साफ़ करने के बाद जहाँ सुराख है वहाँ हल्की सी लगा लेंगे हम मैजिक, ताकि ये सुराख बंद हो जाए और यही थर्ड बॉडी काम करना शुरू कर दे। ये देखिए थर्ड बॉडी होगी साफ़, हमने हल्की सी लगाई है मैजिक सुराख के ऊपर और सुराख हम लोगों ने बंद कर दिया है, ताकि यहाँ से एक्स्ट्रा एयर ना जाए। अब यहाँ से एक्स्ट्रा एयर नहीं जाएगी और अपनी आइडलिंग पे ही ये रहेगी। मैं आपको दिखाऊंगा एंड पे कि इसकी 700 RPM होते हैं कि नहीं। तो ये इसका ग्रिप ख़राब था और ये ग्रिप था उसका केम सेंसर का, और दूसरा था ग्रिप इसका सेंसर 2 का P0136 जो कोड आया था
वो था सेंसर 2 का कोड, सिर्फ और सिर्फ जो इसका ग्रिप था इसकी वायर टूटी हुई थी, तब ये कोड दे रहा था सेंसर 2 का, ये फॉल्ट था। सेंसर 2 इसका ठीक है। ये देख रहे हैं जो गियर हमने निकाला है ये कितना गंदा है, और देख रहे हैं इसके मैग्नेट गन से भरे हुए हैं इसके मैग्नेट, और अच्छा खासा इसका ट्रांसमिशन ऑयल गंदा है। और ये देखें आप फिल्टर की क्या हालत है, ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल चौका फिल्टर इसका। ये मुकम्मल इसको साफ़ करते हैं अच्छी तरीके के साथ ताकि बिल्कुल नीट एंड हो जाए क्लीन। उसके बाद चेक करेंगे इसको हम साफ़ करने के बाद। तो हम लोगों ने मंगवा लिए हैं स्पार्क प्लग ये वाले, ये हमने मंगाए हैं काबली के, नए बहुत महंगे थे, गाड़ी वाले कहते हैं काबली मंगवाएँ, ये मंगवाए हैं काबली, ये डाल रहे हैं। और फ्यूल इंजेक्टर हम लोगों ने मंगवा लिए हैं काबली, फ्यूल इंजेक्टर हम लोगों ने मंगवा लिए हैं काबली, फ्यूल इंजेक्टर बिल्कुल ठीक है, इनको करते हैं फिट। अच्छा जी, फ़िल्टर हो गया साफ़, सम लग गया, और इसमें डलेगा टीसी ट्रांसमिशन ऑयल, तो वो भी हम चेंज करते हैं। इसमें लिखा हुआ है नट के ऊपर टीसी, तो ये है टोयोटा का टीसी ट्रांसमिशन ऑयल। अच्छी तरीके से हम लोगों ने फ़िल्टर साफ़ करके, सम साफ़ करके, अच्छी तरीके से खुश करके, तो हम लोगों ने फिट कर दिया है। फिट करने के बाद हम डाल रहे हैं इसके अंदर CVT टीसी ट्रांसमिशन ऑयल। इसके अंदर आता है 3.9 4 लीटर ट्रांसमिशन ऑयल CVT। ये 1 कार इंजन है विड्स का, चाहे 9 मॉडल हो चाहे 14 मॉडल हो, इतना ही ट्रांसमिशन ऑयल डलता है, मगर टाइप का फ़र्क होता है। FETC, जैसे ही इधर से ऑयल आना शुरू हो जाएगा तो आप समझ जाएं कि आपकी गाड़ी का जो है ट्रांसमिशन ऑयल का लेवल पूरा हो गया है। उसके बाद आपने इसके अंदर ट्रांसमिशन ऑयल नहीं डालना है। जिस तरह ये फिलिंग नट है ट्रांसमिशन का, इसके ऊपर लिखा हुआ है TC, अगर अप मॉडल गाड़ी है तो लिखा होगा FE, तो आप डालेंगे उसके अंदर FE टोयोटा का ट्रांसमिशन ऑयल। तो ये है ये इसका फ्यूल पम्प मुकम्मल मंगवा लिया है काबली, ये हम मुकम्मल चेंज करेंगे। तो कैटलिटिक कन्वर्टर इसका बिल्कुल साफ़ हो गया है। अब हम इसमें लगा देते हैं ऑक्सीजन सेंसर और उसको फिट कर लेते हैं। तो ऑक्सीजन सेंसर को अच्छी तरीके से टाइट कर लेते हैं। जो कोड इसका आ रहा था P0136 सेंसर 2 का, वो था उसका ग्रिप की वायर टूटी हुई थी, हमने ग्रिप लगा दिया, टाइट कर दिया, आपने देखा। और जो इसका कोड आ रहा था P0171, इसका फ्यूल पंप का प्रेशर कम था और फ्यूल इंजेक्टर इसके लीक थे, जिसकी वजह से इसके प्लग काले हो रहे थे। और इसका एयर मास और सेंसर लगा हुआ है थर्ड बॉडी की बैक साइड पे इनटेक के अंदर, ये हम लोगों ने चेंज किया है। ये कभी रीडिंग अच्छी दे रहा था और कभी अच्छी रीडिंग नहीं दे रहा था, इसको हमने चेंज किया है इसलिए कि इसकी वजह से भी स्पार्क प्लग बहुत ज़्यादा ब्लैक होते हैं और एक्स्ट्रा गाड़ी फ्यूल लेती है। अब हम लगा लेते हैं इसका एयर फिल्टर, एक के अंदर फिट कर लेते हैं। उसके बाद हम गाड़ी करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं गाड़ी की स्टार्टिंग कैसी है। माशाल्लाह गाड़ी की स्टार्टिंग A1 हो गई है, गाड़ी का साउंड अच्छा हो गया। अब करते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग, क्योंकि गाड़ी का CVT ऑयल भी चेंज किया है और मज़ीद रीडिंग भी चेक करते हैं गाड़ी की क्या पोजीशन है। तो करते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग। माशाल्लाह गाड़ी का काम मुकम्मल हो गया, गाड़ी सिर्फ स्टार्ट है और मैं फिर करता हूँ बंद और फिर करता हूँ स्टार्ट। ये माशाल्लाह स्टार्टिंग बहुत प्यारी गाड़ी की हो गई है। हम इसको कर लेते हैं स्कैन गाड़ी को। माशाल्लाह कोई कोड सब नॉर्मल है, कोई कोड नहीं है। इस टाइम गैस की हम चेक कर लेते हैं जी रीडिंग। स्पार्क प्लग इसके काले स्याह हो रहे थे क्योंकि एक्स्ट्रा फ्यूल जा रहा था। एक्स्ट्रा फ्यूल इसलिए जा रहा था कि इसके इंजेक्टर लीक थे। ये आप देख रहे हैं CVT कैलिब्रेशन अनकम्प्लीट है। हम लोगों ने इसका CVT ऑयल चेंज किया है, तो हम कर लेते हैं 0 पॉइंट कैलिब्रेशन। मैंने आपको दिखाया है कि अनकम्प्लीट आ रहा है, तो पहले हम कर लेंगे मेमोरी रीसेट। गाड़ी को हम बंद कर लेंगे और स्विच को ऑन कर लेंगे और हम करते हैं जी ओके। अब हम स्विच फिर ऑफ करेंगे और फिर ऑन करेंगे। हम कर लेंगे इसको ओके। अब हम करेंगे 0 पॉइंट कैलिब्रेशन पे क्लिक करेंगे हमारी गाड़ी को, फिर हम करेंगे ओके। हमारी गाड़ी P के ऊपर है, सब चीज़ें ऑफ हैं। हम फिर स्विच को ऑफ करेंगे, फिर स्विच को ऑन करेंगे।
हम करेंगे ओके। तो ये आ गया 0 पॉइंट कैलिब्रेशन कंप्लीट। हम कर लेंगे ओके। हम गाड़ी को कर लेंगे स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हो गई। हम जाएंगे CVT ऑयल प्रेशर पे, जाएंगे कैलिब्रेशन पे, करेंगे ओके, क्लिक करेंगे, फिर करेंगे हम ओके। ये ओके हो गया, ठीक है जी। अब हम करेंगे, फिर करेंगे हम ओके करेंगे इसको ओके। अभी हम गाड़ी को बंद करेंगे 30 सेकंड के लिए। 30 सेकंड पूरे हो गए, स्विच ऑन करेंगे, 1 2 करेंगे और करेंगे स्टार्ट। फिर हम करेंगे इसको ओके। ये अभी गाड़ी का RPM बढ़ गया, आपको आई आवाज़, और इस टाइम और ये कैलिब्रेशन। ये आ गई CVT ऑयल प्रेशर कैलिब्रेशन कंप्लीट। हम कर लेंगे ओके। अब आप चाहते हैं कि आप इसको जाएँ डेटा सी में जाएं और वहाँ देखें जी कूलेंट टेम्परेचर हो गया, CVT ऑयल प्रेशर कैलिब्रेशन हो गई और इंजन RPM हो गया जी। करते हैं ओके। ये आप देख रहे हैं 78 टेम्परेचर है, CVT जो कैलिब्रेशन है वो कंप्लीट हो गई है और हमारा RPM आ रहा है 750 पे, ठीक है जी। अभी गाड़ी, अब माशाल्लाह गाड़ी ओके है। अब गाड़ी की हम ट्राई ले लेते हैं और गाड़ी की पिक चेक कर लेते हैं। ठीक है, माशाल्लाह गाड़ी की पिकी भी बहुत अच्छी हो गई है, झटके भी नहीं मार रही, गियर शिफ्ट भी ठीक कर रही है और इंजन साइन भी नहीं आ रहा। गाड़ी की ट्राई ली है, माशाल्लाह बेहतरीन काम हो गया है। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज 5 टाइम क़याम करें, दूध शी पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।